फ्रेंड्स, आज मैं जो आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो है केक, जो बहुत ही इंस्टेंट है, इजी टू कुक एंड वेरी टेस्टी एंड हेल्दी टू। इसके लिए चाहिए मुझे 2 ओरियो बिस्किट और एक ग्लूकोज बिस्किट। जो भी ग्लूकोज बिस्किट आपके पास इजीली अवेलेबल हो वो आप ले सकते हैं। इन बिस्किट्स को मैं मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से पीस लूँगी। इस बात का ध्यान रखिए कि आपको ओरियो बिस्किट को अलग से और ग्लूकोज बिस्किट को अलग से पीसना है। इसको ओरियो बिस्किट पीस के रेडी हैं। आपको इसको ऐसे ही पीसना है, ज़्यादा बारीक पीसेंगे तो केक का फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा। ये मैंने ग्लूकोज बिस्किट डाली है, इनको भी मैं सेम वे से पीस लूँगी जैसे मैंने ओरियो बिस्किट को पीसा है। ग्लूकोज बिस्किट भी पीस के रेडी हैं। इन दोनों को मैंने बिस्किट्स को ग्राइंड करके मैंने अलग अलग बाउल्स में शिफ्ट कर लिया है। ओरियो बिस्किट में तो शुगर डालने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि इसमें क्रीम की वजह से ऑलरेडी बहुत ही स्वीटनेस होती है। लेकिन मैं जो ग्लूकोज बिस्किट है उसमें मैंने 1 स्पून शुगर मैं ऐड करूँगी। आई एम एडिंग 1 स्पून ऑफ शुगर। इंग्रेडिएंट डालूँगी वो है सूखा दूध, जो कि नियर अबाउट 1 टेबल स्पून डालूँगी मैं। देखिए ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी 1/4 स्मॉल स्पून ऑफ बेकिंग सोडा। सेम क्वांटिटी ऑफ बेकिंग सोडा in this glucose biscuit batter. Now I am going to mix it. अब इसको भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं लूँगी ये केक टिन, जिसमें ये दोनों बैटर मैं 1-1 करके डालूँगी। देखिए ये मैंने हाफ़ बैटर इसमें डाल दिया। इसके बाद मैंने हाफ़ बैटर ग्लूकोज बिस्किट के मटेरियल का डाल दूँगी। ऐसे 1 बाय 1 करके मैं एक के ऊपर दूसरे की लेयर को डालती जाऊँगी। ये देखिए मैंने 1 बाय 1 करके सारे मटेरियल को इसमें ऐड कर लिया है और इसको थोड़ा सा डैप कर देना है ताकि ये नीचे सारा फैल जाए। इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा डिज़ाइन बनाऊंगी। डिज़ाइन आप अपनी मर्ज़ी से भी बना सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। अब मैं इसको कुक करूँगी तवे के ऊपर। तवे के ऊपर मैं डाल दूँगी सॉल्ट, जो मैंने पहले भी यूज़ किया कुकिंग के लिए। तवा गरम कर दिया है और इसके ऊपर मैं डाल दूँगी सॉल्ट और सॉल्ट को अच्छे से फैला लूँगी। सॉल्ट को फैलाने के बाद इसको थोड़ा सा गरम होने देंगे। नेक्स्ट स्टेप है, मैं ले रही हूँ ये सिल्वर फॉइल। सिल्वर फॉइल को मैं क्या करूँगी, इस केक के टिन को इससे कवर कर दूँगी ताकि जो हीट होगी जो वो इसके अंदर ही रह जाएगी। देखिए मैंने केक टिन को अच्छे से फोल्ड करके कवर कर दिया है। इससे जो हीट जनरेट होगी, जो तवे के ऊपर सॉल्ट की जो हीट होएगी, वो सारी हीट इसके अंदर लॉक हो जाएगी, जिससे केक को पकने में ईजी रहेगा। सॉल्ट हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं एक केक का टिन इसके ऊपर रख दूँगी। केक के टिन को मैंने सॉल्ट के ऊपर अच्छे से सेट कर दिया। अब नियर अबाउट 10 to 15 मिनट्स लगेंगे इसको। 10 to 15 मिनट्स में ये केक आपका रेडी हो जाएगा। पहले मैं थोड़ी हाई फ्लेम रखूँगी, थोड़ा सा विदिन 3 to 5 मिनट के बाद मैं इसको लो फ्लेम पे कर दूँगी। देखिए सिल्वर फॉइल भी गर्म होना स्टार्ट हो गया है। केक के बैटर को मैंने मिल्क के बजाय मैंने ल्यूकवार्म वाटर से मिक्स किया। आप अगर चाहते हैं कि इसकी थोड़ी सी न्यूट्रिएंट वैल्यू ज़्यादा हो जाए तो आप इसको मिल्क से भी कर सकते हैं। 3 मिनट्स हो चुके हैं। मैंने फ्लेम को कर दिया ऑफ़ और मैं थोड़ा सा
नमक की अपनी ही हीट से ये थोड़ा सा रेस्ट होके थोड़ा सा और अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। 1 और 2 मिनट के बाद मैं इसको उतार लूँगी। केक टिन को मैंने तवे से उतार लिया है। अब मैं आपके सामने इसको खोलने वाली हूँ। इट्स वेरी हॉट। नाउ आई पुट दिस टूथपिक इन द सेंटर ऑफ द केक। इफ़ द पिन इज़ क्लियर, इसका मतलब कि केक बन के रेडी है। इसको मैं 2 और 3 मिनट रेस्ट करने दूंगी, फिर मैं इसको टिन से निकाल लूँगी। केक को मैंने निकाल लिया। ये देखिए टिन से ये ऑल क्लियर ही निकला है। अब मैं इसको आपको कट करके दिखाऊंगी। ये देखिए मैंने इसका 1 पीस कट किया है। देखिए ये अंदर से कितना ही स्पॉन्जी बना है, वेरी सॉफ्ट। ये देखिए मैंने इसको कट करके सर्विंग प्लेट में डाल दिया है। आप इसको ज़रूर बना के देखिएगा क्योंकि ये क्विक है, हेल्दी है एंड वेरी टेस्टी। एवरीबडी लाइक इट एंड नोबडी कैन जज कि ये बिस्किट से बना हुआ है। इट इज़ वेरी प्रेजिंग फैक्ट फॉर यू डियर। प्लीज़ बनाइए, खिलाइए, खा के देखिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। डू मैसेज